जो 5 वोल्ट है ना, ये तो इसके आ रहे हैं, ठीक है। ऑन के दौरान पे मैं आपको हमेशा कहता रहता हूँ, यहाँ पे 150 वोल्ट 160 वोल्ट आते हैं ऑन के, ठीक है। जब ऑन होगा आपका इन्वर्टर, यहाँ पे चेक करें वही वोल्ट नहीं आ रहे इसका। अगर इसका सिस्टम ऐसे ही ख़राब होता ना, तो ये आपने हमेशा ऐसे चेक करना है। यहाँ पे आपने चेक करना है 270 ओम के पीछे, यहाँ पे 2 वोल्ट आते हैं, ठीक है। ये 2 वोल्ट अगर आ रहे हैं ना, 2 वोल्ट, तो यानी आपका सिस्टम बिल्कुल ओके है। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है दोस्तों? ठीक, उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों ये 5 kV सोलर इन्वर्टर है। जब इसको ना 6 प्लेटों पे लगाते हैं तो इसकी आउटपुट बिल्कुल ज़ीरो है, बिल्कुल, यानी कि आउटपुट नहीं निकाल रहा। अगर डिस्प्ले पे चेक करें ना, डिस्प्ले शो करवाती है कि आउटपुट वोल्टेज, ठीक है, इनपुट वगैरह सब शो करती है, ठीक है। तो जब तक ना इसके 6 वोल्ट नहीं आएंगे तो आउटपुट आपकी नहीं बनती, ये हमेशा आपने याद रखना है। बार बार मैं यही कहता हूँ वीडियो में, ठीक है। तो ये यहाँ पर मैं बैठ के काम करता हूँ, ठीक है। ये यहाँ पे आपने चेक करना है, ठीक है, नहीं आ रहे। इधर जो 12 वोल्ट की सप्लाई होगी, 12 वोल्ट आते हैं, यहाँ पे चेक करते हैं, ठीक है। क्योंकि ये 12 वोल्ट का चार्जर है ना, यहाँ पे 12 वोल्ट ही आ रहे हैं, ठीक हो गया। और यहाँ पे चेक करते हैं, तो यहाँ पे आप चेक करना, ठीक है। ये चेक करें, बिल्कुल भी जो 6 वोल्ट होते हैं ना, 6 या 5 वोल्ट, ये नहीं आते, फिर आउटपुट नहीं बनते। अगर इसका सिस्टम ऐसे ख़राब होता ना, तो ये आपने हमेशा ऐसे चेक करना है। यहाँ पे आपने चेक करना है 270 ओम के पीछे, यहाँ पे 2 वोल्ट आते हैं, ठीक है। ये 2 वोल्ट अगर आ रहे हैं ना, 2 वोल्ट, तो यानी आपका सिस्टम बिल्कुल ओके है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है, मैंने ऑटो कपलर दोनों चेंज किए हैं और यहाँ पे बेस भी लगी हुई है, ठीक हो गया। और इसके ये जो ऑटो कपलर है ये है, ठीक हो गया। तो वैसे मैंने यहाँ पे ना 5 वोल्ट के जो जिनर होते हैं इनको भी मैंने, ठीक है, ऊपर की साइड पे वैसे लगा दिया। आप यहाँ से देख सकते हैं, ठीक हो गया। यहाँ पे अगर आपको नज़र आ रहा है, ठीक है। और इसके ना अभी ड्राइव वोल्ट आ चुके हैं, आपको मैं चेक करवा के दिखा देता हूँ। तो बस दफ़ा ये भी ख़राब हो जाता है, ये भी ख़राब हो जाता है, ठीक है। ऐसा नहीं है बार बार सिर्फ यही ख़राब हो। यहाँ पे ना 5 वोल्ट नहीं आ रहे थे ना, यहाँ पे चेक करें 5 वोल्ट, ठीक। क्योंकि 12 वोल्ट की सप्लाई है तो फिर 5 वोल्ट आते हैं, 14 वोल्ट की सप्लाई होगी फिर 6 वोल्ट आते हैं, ठीक हो गया। यहाँ पे चेक करना है, बिल्कुल आ चुके हैं। और यहाँ पे वही 12 वोल्ट, फिर यहाँ पे 5 वोल्ट, फिर यहाँ पे 12 वोल्ट, ठीक है। ड्राइव आ चुकी है और यहाँ पे IGBT लगा के इसको फिर, क्योंकि जब ड्राइव आती है तो फिर ये लगे इंशाल्लाह आउटपुट आ जाती है, वो भी मैं आपको चेक करवा के दिखा देता हूँ। तो दोस्तों इसको मैंने यहाँ पे लगा दिया है LCD भी, तो इसको लगा के चेक करते हैं कि आउटपुट आ रही है नहीं आ रही है, ठीक है। वैसे तो यहाँ पे आउटपुट शो कर रहा था ना, तो यहाँ पे चेक करें दोस्तों, अभी भी इसकी आउटपुट नहीं आ रही। जो 5 वोल्ट है ना, ये तो इसके आ रहे हैं, ठीक है। ऑन के दौरान पे मैं आपको हमेशा कहता रहता हूँ, यहाँ पे 150 वोल्ट 160 वोल्ट आते हैं ऑन के, ठीक है। जब ऑन होगा आपका इन्वर्टर, यहाँ पे चेक करें वही वोल्ट नहीं आ रहे। इसका मतलब है कि ये जो 2 ऑटो कपलर हैं ये भी ख़राब है, क्योंकि 12 वोल्ट इसके आ रहे थे ना, और ऑन के दौरान पे पहले 5 वोल्ट नहीं आ रहे थे, तो इनको भी चेंज करते हैं, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे ना 2 कपलर मैंने चेंज किए, 5 वोल्ट ड्राइव आ रही थी, ठीक है, फिर भी इसकी आउटपुट नहीं आ रही थी, क्योंकि यहाँ पे ना जब आपके FD लगे होंगे ना, IGBT, ठीक है, IGBT लग के ये ऑन होगा। यहाँ पे जहाँ पे जो 12 वोल्ट आते हैं ना, वहाँ पे 150 वोल्ट मैक्सिमम आते हैं, ठीक है, वही नहीं आ रहे थे। तो अभी फ़िलहाल ये बिल्कुल ओके हो चुका है। तो मैं आपको आउटपुट भी चेक करवा के दिखा देता हूँ, ठीक है। बोला यहाँ पे मैं आपको चेक करवा के दिखा देता हूँ, ठीक है, ठीक है। ये चेक करें 202 वोल्ट आ रहे हैं आउटपुट पे, ठीक हो गया। और यहाँ पे पहले आउटपुट इसीलिए नहीं आ रही थी ना, मैं आपको यही कहता रहता हूँ, आपने इसी तरीके से चेक करना है अगर आपने इन्वर्टर रिपेयरिंग करने हैं, ठीक है। यहाँ पे 5 वोल्ट और यहाँ पे, ठीक है, जब ऑन होगा आपका इन्वर्टर, ऑन के दौरान पे आपके मैक्सिमम यहाँ पे 150 वोल्ट लाजमी आने चाहिए। अगर ये नहीं होंगे फिर भी आउटपुट नहीं आ रही है, ठीक है, नहीं आएगी। ये तो पहले आपके सामने नहीं आ रहे थे, इसीलिए मैं इसको बाहर निकाल, ठीक है, इसीलिए मैं इसको बाहर, ठीक है, निकालता हूँ ताकि ये ख़राब ना हो। आसान तरीका भी यही होता है इसका। और यहाँ पे फिर चेक करते हैं, ठीक है। जब तक यही बोर्ड नहीं आएंगे ये कन्फर्म नहीं होगा। वीडियो अच्छी लगे लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलना। इंशाल्लाह मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।